कि बॉडी की हड्डी जो अपनी जगह से हटी हुई है वो अपनी जगह पे आएंगी, ठीक है। कटक पटक की आवाज आएगी तो डरना मत, ठीक है। आपकी जो बोन है उनकी आवाज आएगी, ठीक है। बॉडी एकदम लूज छोड़नी है, टाइट करोगे तो चोट लग जाएगी। लूज है जी, थोड़ी सी नीचे हो जाओ आप, हल्के से नीचे हो जाओ बस। चल थोड़ी देर, ठीक है। बॉडी एकदम लूज छोड़नी है, ठीक है। लूज, लूज, एक गहरी सांस लो, छोड़ो, एक गहरी सांस, छोड़ो, गहरी सांस, छोड़ो। मेरी तरफ करवट ले लो आप, ऐसे पकड़ लो आप। एक गहरी सांस लो, छोड़ो, ठीक है। इधर की साइड करवट लो, एक गहरी सांस लो, छोड़ो, ठीक है, ठीक है। धीरे छोड़ दीजिए। थोड़ा से ऊपर हो जाइए। थोड़ा धीरे, एक बार बाहर घूम करिए और बताओ आपको कैसा फील हो रहा है। पहले जो आपका शरीर था वो कैसा लग रहा था आपको, और ट्रीटमेंट के बाद आपको क्या फील हो रहा है ये बताइए। छुट्टी से चलते जाओ, जैसे चलते हैं हड्डी चढ़ा के चलो। अब आप बताइए, जब आप हमारे यहाँ आए थे आपका शरीर कैसा, उस टाइम में कैसा था, शरीर कैसा लग रहा था? अब तो खैर हल्का हो गया, हल्का हो गया। पहले कैसा अकड़ा अकड़ा सा हो रहा था, ठीक है, अब खुला खुला सा हो रहा है, ठीक है। अच्छा महसूस कर रही है आप?